और देश के कई राज्यों में बाढ़ से भारी तबाही मची हुई है। खासकर कि बिहार में बाढ़ से हालात बेहद गंभीर हो गए हैं। हालांकि एनडीआरएफ की टीम दिन रात राहत और बचाव कार्य में जुटी है। देखिए न्यूज वन इंडिया संवाददाता मनीष शुक्ला की एनडीआरएफ के डीजी संजय कुमार से खास बातचीत। देश के कई हिस्सों में बाढ़ का कहर जारी है। खासकर बिहार, उत्तर प्रदेश और असम की स्थिति भयावह है और एनडीआरएफ की टीम बचाव एवं राहत कार्यों में जुटी हुई है। और इस मामले में हम खास तौर पर बात करेंगे एनडीआरएफ के डीजी संजय कुमार जी से। सर, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि देश के कई हिस्सों में बाढ़ का कहर जारी है। खासकर बिहार, उत्तर प्रदेश और असम की जो स्थिति है वो गंभीर है। एनडीआरएफ की टीम लगातार जुटी हुई है। क्या स्थिति है खासकर बिहार और उत्तर प्रदेश की? बाढ़ की विभीषिका का सामना करने के लिए एनडीआरएफ द्वारा राज्य सरकारों के मदद की जा रही है और अधिक आवश्यकता हुई तो हम इसमें अतिरिक्त बल मुहैया करवाते रहेंगे। बिहार में हमारे 23 टीमें अभी तैनात हैं और 4 टीमें अभी एयरलिफ्ट करके भेजी गई हैं। इस प्रकार 27 टीमें वहां तैनात की गई हैं। अभी जो स्थिति बनी हुई है उसके मद्देनज़र इन 4 टीमों की तैनाती की जाएगी जहां पर कि बाढ़ की विभीषिका अधिक है। उसी तरह उत्तर प्रदेश में 16 टीमें तैनात हैं और 4 टीमें आज एयरलिफ्ट करके भेजने का प्लान है जो वाराणसी पहुंचाई जाएंगी। असम में 18 टीमें हमारी वहां पर हैं। वहां फिलहाल स्थिति बहुत अभी स्टैटिक है और रिलीफ वर्क्स चल रहे हैं। अभी तक एनडीआरएफ की टीम्स ने बिहार में 915 लोगों को रेस्क्यू किया है और 14,100 से अधिक लोगों को इवैक्यूएट करके सुरक्षित स्थान तक पहुंचाया है। असम में 82 लोगों को रेस्क्यू किया गया है और 5,850 से अधिक लोगों को इवैक्यूएट किया गया है। उत्तर प्रदेश में 51 लोगों को रेस्क्यू किया गया है और 4,859 लोगों को सुरक्षित स्थान पर मुहैया करवाया गया है। राज्य सरकार की मदद लेते हैं, केंद्र सरकार की मदद लेते हैं और मुझे इस बात से संतोष है कि सारी एजेंसीज एक साथ मिलकर के एक टीम के रूप में कार्य कर रही हैं और हम सरकार के प्रति जो जवाबदेही है उसको हम बखूबी निभाने की कोशिश कर रहे हैं। बिल्कुल, एनडीआरएफ के डीजी संजय कुमार जी का कहना है कि वो जो बाढ़ की स्थिति बनी हुई है देश में, उनकी टीम लगातार राहत एवं बचाव कार्य में जुटी हुई है और जल्द ही जो स्थिति बनी हुई है और बचाव एवं राहत कार्य जो है वो कार्य पूरा कर लिया जाएगा और लोगों की जो जिंदगी है उसको बचा लिया जाएगा। नई दिल्ली से कैमरामैन राजू प्रसाद के साथ मनीष शुक्ला, न्यूज वर्ल्ड इंडिया।